महीने तक बर्प करवाना कंपलसरी है? ये क्वेश्चन हर उस माँ को आता है जिसको रात में उठ उठ के बच्चे को बर्प करवाना पड़ रहा है और उसका बच्चा बर्प ही नहीं कर रहा है एंड इट बिकम्स वेरी वेरी कंफ्यूजिंग। सो आप सब लोग याद रखो, बर्पिंग ये बेसिकली इसके लिए है क्योंकि बच्चा फीड करते वक्त बहुत सारा एक्स्ट्रा एयर गल्प इन कर लेता है। बट ये जो एक्स्ट्रा एयर गल्प इन करता है ये काफ़ी हद तक कम हो जाता है बच्चा 4 से 6 हफ्ते का होने के बाद। तो अगर बच्चा 4 से 6 हफ्ते का है, पीसफुल है, बहुत ज़्यादा कॉलिक नहीं है, सो के जब भी उठता है तभी भी पीसफुल है, तो फिर अगर एक आध बार बच्चा बर्प नहीं भी करे तो भी चलता है। बट पहले 6 हफ्ते तक आइडियली बच्चे को हर फीड के बाद बर्प करवाना चाहिए।